वाओ, ये है कलेक्टिंग बकेट। वाओ, ये देखते हैं, कलेक्ट करते हैं ये क्या है, इसको हटाते हैं। वाओ नाइस, ये क्या है, ये है ट्रैक्टर। ट्रैक्टर है, देखो बच्चों ये कैसे चलेगा, ऐसे चलता है। इसको देखो, ये पीछे ट्रॉली भी है। इसको अब कलेक्टिंग बकेट में रख देते हैं। फिर इसमें देखते हैं क्या है, ये रन है, ये गाड़ी है, 4 व्हीलर। ये वाओ वाओ नाइस। ये अब देखते हैं ये क्या है, वाओ ये एरोप्लेन है। ये एरोप्लेन ऐसे चलता है, देखो ऐसे चलाते हैं। इसको भी इस कलेक्टिंग बकेट में रख देते हैं। फिर देखते हैं इसमें क्या है, यहाँ पे ये सुपरमैन। वाओ, ये वाओ नाइस, ये सुपरमैन है, बहुत फास्ट भागता है। इसको भी इसमें रख देते हैं। वाओ, ये ट्रेन, ये देखो, ये छुक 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 ऐसे चलता है। इसको भी इसे कलेक्टिंग बकेट में रख देते हैं। और फिर देखते हैं ये क्या है, ये वाओ, इसको पहले क्लीन करते हैं। ये है मिलिट्री कार, ये है मिलिट्री कार। देखिए ये चलता है ऐसे, बूम बूम बूम। इसको भी इसमें रख देते हैं, इस बकेट में। फिर देखते हैं ये क्या है, वाओ नाइस, ये है कार, ये है वैन। इसको भी इसमें रख देते हैं। फिर देखते हैं क्या है इसमें छुपा हुआ, ये गन है, गन ऐसे चलाते हैं इसको। देखो बच्चों, ऐसे इसको भी इसमें रख देते हैं। अब देखते हैं ये क्या है, ये वाओ, ये मिनी कार है। ये देखो 4 व्हीलर है, बहुत छोटी सी है, ऐसे चलता है। पहले खींच के फिर छोड़ देंगे, चलने लगेगा। फिर इसको भी इसमें रख देते हैं। फिर देखते हैं इसमें क्या है, यहाँ पे ये क्या मिला, ये सेम वही है, ये दोबारा मिल गया। ये देखो ऐसे चलाते हैं। वाओ नाइस, वाओ, इसमें रख देते हैं। फिर देखते हैं क्या है इसमें, वाओ, ये फिर वही मिला। बच्चों अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो फटाक से, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। वाओ, ये क्या है, इसको साफ करते हैं। ये वाओ हाउस, ये घर है, कितना ब्यूटीफुल है। इसको भी इसमें रख देते हैं। फिर देखते हैं यहाँ पे क्या है, ये क्या है, इसको क्लीन पहले करते हैं। ये जेसीबी है, वाओ नाइस, ये जेसीबी है, ऐसे इसको चलाते हैं। वाओ, इसको भी इस कलेक्टिंग बकेट में इसको रख देते हैं। और फिर देखते हैं यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कुछ नहीं है, इधर है, इधर, हाँ यहीं पे है। वाओ, ये देखियो, ये सुपर स्पीड वाला वैन है, मोबिलो। तो इसको कलेक्टिंग बकेट में रखेंगे। पहले ऐसे देख लेते हैं, ऐसे चलता है, पीछे घिस करके छोड़ देंगे, चलने लगेगा। इसको इसमें अब रख देते हैं। फिर देखते हैं इधर क्या है, फिर यहाँ पे एक कार मिला, छोटा सा मिनी कार। वाओ, फिर देखते हैं इधर क्या है, यहाँ पे हाँ सुपरमैन, यहाँ पे 2 सुपरमैन हैं। वाओ नाइस, क्या बात है, इसमें इसको रख देते हैं। फिर देखते हैं इधर क्या है, यहाँ पे रेड कार है, वो मिनी रेड कार है। इसको इसमें रख देते हैं बकेट में। फिर देखते हैं यहाँ पे क्या है, वाओ, यहाँ पे ग्रीन कार है, वेरी नाइस, सो ब्यूटीफुल। ऐसे इसको चलाकर इसको भी इसमें रख देते हैं। और ये सब है। फिर देखते हैं इसमें क्या है, यहाँ पे अब कुछ नहीं है, पूरा कलेक्ट हो गया। देखिए यही है टॉय, वेरी नाइस। इसको यहाँ पे रखते हैं, पूरा करते हैं। ये देखिए इतना हमने कलेक्ट कर लिया है, वेरी नाइस। तो जल्दी से इसे लाइक कर दो।